हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज कुछ अलग लैंग्वेज में हम बनाएंगे वीडियो। फर्स्ट टाइम अभी 2:50 हो रहा है। बस लंच के लिए गया था, तब कोरियर बॉय आया, कुछ बॉक्स देके चला गया मेरा दुकान से। बुने का चे पे नवाही कोरियर बॉय हुंगन तेन चिथिल चोंग थाना इपिथिल हमवांग के पोन असुंगा चिल इपि हम मना को हम खतवांग चु सरप्राइज ए लेट्स डू अनबॉक्सिंग द बॉक्स गा किवे हिदना सुंगा ची इपि मा दुकाना कुम पे ना बुने का चे अचु हम था वन कोलवा गा किवे हिते इपि लेना asунga cipi tadi ani masa kaya pon from e-com express ko ham khatin surprise gift e bol di ti wana amainin bol e to ipi yong lega ki ve hite na ipi thilu mem asунga cho let's do an unboxing the box, the parcel from e-com express. Asунga ipi di ham guess ki bolu ko ham khatin surprise gift ipi let's see, let's check. चलो इसको खोलते हैं, अंदर में क्या है देखते हैं। अरे पंकज देखेंगे ना, चलो खोलते हैं भाई। होय लांग का कोई तो देव आंसर सरप्राइज की वे बोल क्यों गेस में बोलूँ बोलो इधर हो अनबॉक्स। चलो इसको अनबॉक्स करते हैं। पैकिंग तो बहुत खतरा पैकिंग क्या है, पानी में भी नहीं दीजिएगा ना। असुंगा चिल तो देव क्या होगा रे भाई, ये होता खा स्पीकर है ले किलो में। तो कौन सी मंगा ले स्पीकर? ना रे हम नहीं मंगवाया है इसको, देखेंगे ना अभी अंदर में क्या है। ओ माँ इसको बाप रे बाप taking a bowl ang gineva kayak excited wal jeng ipi di ham sunga cho surprise gift कौन अच्छी से भाई वे वो इपी थी लाई थी ये मिनी स्पीकर जो ही जो मिनी स्पीकर क्या है रे क्या ये तो स्पीकर है भाई, मिनी स्पीकर जो है pilek kipa awal dengan ipi-ipi sana.